हाल ही में जारी की गई एक रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने राफेल लड़ाकू विमानों की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से एक ऑर्गेनाइज्ड डिफेमेशन का प्रोपेगेंडा वॉर चलाया था। रिपोर्ट कहती है कि यह अभियान भारत पाकिस्तान के सैन्य टकराव और ऑपरेशन सिंदूर के बाद तेज हुआ, जब भारतीय वायुसेना ने पाकिस्तान में आतंकी ठिकानों पर स्कैल्प मिसाइलों से सटीक हमले किए तो चीन ने पूरी दुनिया में ये नैरेटिव सेट करना शुरू कर दिया कि फ्रेंच फाइटर जेट राफेल को पाकिस्तान ने मार गिराया है, वो भी चीनी हथियारों की मदद से। फ्रांसीसी खुफिया एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने अपने दूतावासों, सोशल मीडिया नेटवर्क्स और प्रॉक्सी अकाउंट्स के माध्यम से झूठी खबरें फैलाईं।